हेलो गाइस, नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम। आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। तो यूट्यूब गाइस, आज आपको मैं अपाची 200 की टाइमिंग चैन दिखाने जा रहा हूँ। ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट, ठीक है। इसकी कॉस्ट आप देख सकते हो कितनी है, 574 रुपीज़, ठीक है। नेक्स्ट कैस्ट्रोल ऑयल, ठीक है, फुली सिंथेटिक 10W50, जिसकी कॉस्ट पड़ी है 800 रुपये। हम अपने अपाची 200 में आज इसको डलवाएंगे एंड आपको बताएंगे टाइमिंग चैन कैसे डलती है। आप लुक चेक कर सकते हो बाइक की, ठीक है। यह टाइमिंग चैन है, आप देख सकते हो, ठीक है। ये अपना कैस्ट्रोल का ऑयल है, ठीक है। प्राइस आपको बता दिया। अब हम शॉप पर चलते हैं, ठीक है, फिर दिखाते हैं आपको। भाई आवाज़ दिखाना, जब टाइमिंग चैन ख़राब होती है तो आवाज़ आप देख लेना, ऐसी आवाज़ आती है। ये देखो गाइस, ये साउंड है, ठीक है। ऐसी आवाज़ आती है टक टक, ठीक है। तो आप समझ लेना कि टाइमिंग चैन गई आपकी बाइक की, ठीक है। ये आप बाइक भी देख सकते हो कितने किलोमीटर रन हो चुकी है, 38,474, ठीक है। ये आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसमें ये प्रॉब्लम है, आपको मैं बताऊंगा कैसे फिट होती है और कैसे करानी है, ठीक है। ये अपनी बाइक है, चलो अब मिलते हैं, ठीक है। और ये टाइमिंग चैन आप ओरिजिनली ही डलवाना, जो डुप्लीकेट होती है आपको 400 की भी मिल जाएगी मार्केट में, लेकिन ओरिजिनल कभी टूटती नहीं है, ओरिजिनल होती है, ठीक है। ये अपना ऑयल हो गया कैस्ट्रोल का 10W50। इसका डलवाने का फ़ायदा ये है, कभी भी आपको टैपट की आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है। जो ओरिजिनल तेल होता है उसका आपको पता ही है, ठीक है। 10W30 है ना, तो वो टैपटों की जल्दी आवाज़ आने लग जाती है, ठीक है, उस ऑयल से, ठीक है। चलो अब हम शॉप पर मिलते हैं, आपको बताते हैं कैसे डलती है, ठीक है। बने रहें वीडियो पर। तो गाइस ये खुल चुका है, ठीक है। नेक्स्ट दिखाते हैं आपको। गाइस ये पुरानी टाइमिंग चैन, ये नहीं प्रॉपर फीडिंग, गाइस ये काम हो गया टाइमिंग चैन का। ये इंजन ऑयल निकला है, ओरिजिनल TVS ऑयल, पानी। फिल्टर देख लो यार। हमने अपनी बाइक का काम करा लिया है, आपको कहा था कि शॉप पर मिलते हैं, ठीक है। तो हम आपको प्राइस बताएंगे क्या प्राइस आया है, ठीक है। इसकी एक तो टाइमिंग चैन डलवाई है, ठीक है, एक इंजन ऑयल डलवाया है, ठीक है गाइस। और आपको मैं साउंड दिखाता हूँ, आना भाई पास, साउंड चेक करो गाइस। तो गाइस चेक करो, इंजन बिल्कुल स्मूथ है, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो हमने इसका काम कराया था, आपको मैं बताता हूँ क्या प्राइस पड़ा। तो सबसे पहले टाइमिंग चैन जो हमें पड़ी थी 574 की, ठीक है। और इंजन ऑयल पड़ा था मतलब कि 800 का, ठीक है। तो दुकान वाले मैकेनिक साहब ने
उनके पास पड़ा होता है, उन्होंने क्योंकि 1200 ml डलता है तो उन्होंने पूरा रिफिल कर दिया। ठीक है, तो इसकी जो कॉस्ट आई है बाइक की, मुझे टोटल सर्विस एंड क्या कहते हैं टाइमिंग चैन, तो मैकेनिक ने लिए सिर्फ 600 रुपीज़। ठीक है, बाइक बिल्कुल ओके हो चुकी है। ठीक है, आपको अगर वीडियो पसंद आई, ठीक है, चैनल सब्सक्राइब करना एंड वीडियो शेयर करना। ठीक है, आपके लिए आपका भाई वीडियो लाता रहेगा। ठीक है, तो आपको नेक्स्ट वीडियो की मॉडिफिकेशन पर मिलेगी। ठीक है गाइस, बाकी का बने रहो, अपनी फैमिली का ध्यान रखो। गुड लक।